हाय गाइस, कैसे हो आप सब। तो आज हम करेंगे अपने मैकेनिकल कीबोर्ड की साफ़ सफाई। इससे एक प्रोडक्ट है जिसके अंदर सारी चीज़ें आ जाती है, जैसे कि एक की रिमूवर, एयरपोर्ट्स की क्लीनिंग करने के लिए और बड़ा ब्रश। तो मैंने इसकी कीबोर्ड की फ़ोटो खींच ली है और अब करते हैं इसकी अनकीइंग चालू। अरे तो हो ही नहीं दी, मैं भी पहली बार ही कर रहा हूँ तो पता नहीं कैसे होगी, शायद ऐसी होती। हाँ ये ज़्यादा ही है। बस इनकी फ़ोटो सही खींच लिया ताकि याद आ जाए। इसका कुछ फ़ायदा है या नहीं है समझ में नहीं आ रहा मेरे को, तो एक काम कर से रहने देते हैं। या फिर ऐसा हो कि काफ़ी टाइम से निकलने तो बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया है, इसकी की इसके अंदर जम गई है, ऐसा कुछ होता है क्या गाइस? कमेंट करके बता देना। इसमें तो मुझे सालों लग जाएंगे, तो चलो इसे जल्दी से टाइम लैप्स पे लगाते हैं। तो हमारी सारी कीज़ निकल गई है इसमें से, कीज़ से, और ये कुछ काम करनी है। इससे अच्छा अपना पेज कस का एक बारी में सारा काम हो गया इजीली। अब करते सारी चीज़ को साफ पानी में डाल के। अपनी कीज तो धुल गई है, तो करते कीबोर्ड की सफाई। कीबोर्ड भी बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है, ये देखो।
और हमारे कीबोर्ड की सफाई हो गई है बिल्कुल कंप्लीट। बस इन 4 कीज़ को लगाने में समझ में नहीं आ रही, ऊपर कौन सी जाएगी उसमें से नीचे कौन सी जाएगी। और हमारा कीबोर्ड होगा बिल्कुल चकाचक। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।